Hello students, welcome to the Krish Cameron School online classes. This is the class for 6. Our subject is SST and today we will be discussing your chapter 2 of civics. For the first chapter we have already discussed, which was understanding the diversity, in which we have learned so many facts related to the diversity, the types of diversity and what type of diversity is there in India. So today we will be starting your chapter 2, which is diversity and discrimination. Now if there is diversity, there is differences, there is variations, there will be discrimination also. So today we will be reading about the diversity and discrimination. But before starting the class, let me ask all of you that how are you all? I hope that all of you must be fine and safe at your home, because your home is the safest place in the world right now. So let us begin our class and take out your this book. And take out page number 161. Page number 161, okay? Take out this page number fast. Yeah, okay. Take it out and keep a pencil in your hand so that you will get a better understanding. You will get the better understanding what we are actually talking about. Okay, students? Yeah. Firstly, we will learn about the prejudice, okay? Now, in the 161 page number, the first line is prejudice means a biased opinion based on insufficient knowledge. देखिए बेटा prejudice में जो ये word है prejudge, ठीक है? क्या word है? Prejudge. इसमें आप क्या कर रहे हैं? आप किसी को ना आप उसे जानते हैं, ना आप उसे पहचानते हैं, ना आप उसके बारे में कुछ आपके पास कुछ knowledge है, पर आप उसे पहले ही क्या कर रहे हैं? प्रीजज कर रहे हैं. दिस इज प्रीजुडाइस. दिस वी कॉल्ड इज प्रीजुडाइस. किसी भी चीज को, किसी भी इंसान को पहले जज करना क्या कहलाता है बेटा? प्रीजुडाइस. ओके, आई होप यू गॉट इट टिल हियर. दिस इज अ बायस्ड ओपिनियन. आपका ओपिनियन क्या बायस्ड है? ना आप जानते हैं, ना आप पहचानते हैं, बट आप क्या कर रहे हैं? आप जज कर रहे हैं उस पर्सन को या उस थिंक को. ओके, comes from the word pre and judge, which I have already told you. Making a judgment even before knowing a thing in detail is called prejudice. किसी भी चीज को बिना जाने, बिना उसकी नॉलेज के हम उसे जज करने लगते हैं, उसे हम क्या कहते हैं बेटा? Prejudice. In our society, many of us are affected by prejudice, and our society is big, it is diverse, so there are different kind of people, so different type of prejudices are there. If someone is wearing short clothes, it means that they belong to some other kind of family. Or there are so many prejudices in the community. Like the way we see in Rajasthan, jo women's hai, unko kya karna hota hai? Ghungat lena hota hai, jo bhi bade log hote hai. So in the modern society, nothing is like there. But in our culture, these things are there. Okay? Like I am married, but I have not been forced to look like a married girl. If I want to look simple, I will look simple. Nobody is enforcing me. But this prejudice and you can say the stereotypes, क्या करते हैं बेटा? आपको जज करते हैं बिना कुछ जाने पहचाने. आपको सोसाइटी के अकॉर्डिंग ही वर्क करना होता है. ओके, सो फर्स्टली वी विल लर्न अबाउट द prejudice, देन वी विल डिस्कस अबाउट द stereotype. ओके, वी मे have beliefs which are not factually complete or incorrect, but these beliefs make a certain decision. For example, I don't believe in any kind of superstitions like ये जो कहते हैं कि मंगलवार को कपड़े नहीं धोने चाहिए या कोई भी चीज़ उनकी होती है. If there is a working couple, then उनके पास अगर Wednesday को, अगर उनके पास Tuesday कोई time है तो they will do that thing on that day only. But the things, the superstitions, the conceptions जो हमारी society ने हमारे लिए बना दी, हम भी क्या करते हैं? हम उन्हीं norms को follow करते रहते हैं. Okay, so these things also come in prejudice. Yes, people get prejudiced on many things like complexion. Yes, being a girl and being a fair color girl, it is a difference. People judge you on the basis of your color. अरे यार ये तो काली है, अरे यार ये तो गोरी है, अरे यार ये तो सांवली है. हर कदम पे आपको जज किया जाता है. लड़का अगर सांवला दिखता है तो देर इज नो प्रॉब्लम, बट गर्ल एंड इफ शी इज लुकिंग अ बिट डार्कर एंड शी इज हैविंग अ डार्क कॉम्प्लेक्शन, देन व्हाट पीपल विल से? पीपल विल से अरे यार ये तो काली लग रही है, तो काली है यार, ये तो काली है. सो थिंग्स गेट चेंज्ड. ओके, थिंग्स, यू आर गेटिंग जज्ड बाय ईच एंड एवरी पर्सन इन द कम्युनिटी, इन द सोसाइटी. दे आर जजिंग यू.
ऑन सो मेनी बेसिस, बहुत सारे बेसिस पर जो कम्युनिटी है वो आपको जज करती है। अगर हम कॉम्प्लेक्शन की बात करें तो कॉम्प्लेक्शन के बेसिस पर भी आपको जज किया जाता है। ओके स्टूडेंट्स, जस्ट गिव मी अ सेक, आई विल जस्ट एडजस्ट द कैमरा हियर। ओके या ऑफ द पीपल द ड्रेस दे वेयर, द ड्रेस किसी भी तरीके की वो ड्रेस पहने, आप उन पर कमेंट कर देंगे इफ शी इज वेयरिंग अ गाउन और अ वन पीस ड्रेस और शॉर्ट्स। पीपल कम्युनिटी देयर माइंडसेट इज सो स्ट्रॉन्ग दैट इट कैन अफेक्ट यू एंड इन दीज डेज यू कैन लर्न दैट सो मेनी पीपल आर कमिटिंग सुसाइड बिकॉज दे आर गेटिंग ट्रोल्ड एंड देयर इज सो मेनी हरासमेंट ऑन देम। ये सब चीज़ें बेटा सोसाइटी लेके आती है हमारे अंदर, हम ये सब लेके इनबॉर्न पैदा नहीं होते। इनबॉर्न हम अच्छी क्वालिटीज लेके पैदा होते, बट वेन वी कम इन द कॉन्टैक्ट विद द सोसाइटी, लोगों की बातें उनको जानते हैं तो क्या होते हैं, हम भी चेंज होने लगते हैं। फिर हम क्या सोचते हैं कि जैसे लोग चल रहे हैं हमें भी वैसे ही चलना है। ऑल दीज थिंग्स आर प्रिजुडाइस। ओके यस, द लैंग्वेज दे स्पीक, फॉर एग्जाम्पल द पीपल बिलोंगिंग फ्रॉम द यू कैन से द नॉर्थ ईस्ट इंडिया, सॉरी नॉर्थ ईस्ट इंडिया तो वी आर हियर फ्रॉम असम और सम प्लेसेज लाइक देयर, सो उनके लुकिंग, फेस की लुकिंग ही अलग होती है। देयर आईज आर बिट स्मॉल एंड सो मेनी अदर कैरेक्टरिस्टिक्स आर देयर एंड देयर वे ऑफ स्पीकिंग डिफरेंट स्टेट के डिफरेंट लैंग्वेजेस हैं, विच आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू इंडिया इज अ वास्ट कंट्री, इंडिया इज अ बिग कंट्री, बहुत सारी लैंग्वेजेस हैं, बहुत तरीके के पीपल्स हैं, सबका चेहरा सेम नहीं होता है, भाषा सेम नहीं होती, तो हम क्या करते हैं उसके बेसिस पर भी उसको जज करने लगते हैं। इफ समवन डोंट नो इंग्लिश देन व्हाई शी इज नॉट नोइंग इंग्लिश, ओ शी इज सो पुअर इन इंग्लिश, सो वी जज, वी ऑल जज। ओके द रीजन दे कम फ्रॉम, येस यू आर फ्रॉम द साउथ इंडिया, दैट्स वाई यू आर ऑफ ब्लैक कलर, यू आर ऑफ द डार्क स्किन एंड दैट्स वाई यू स्पीक लाइक दिस। ओके या और द रिलीजन दे फॉलो, और सबसे बड़ी बात धर्म के बेसिस पर भी हम क्या करते हैं बेटा, जज करते हैं लोगों को कि ये इस धर्म से बिलोंग करता है, वो उस धर्म से बिलोंग करता है। तो धर्म के बेसिस पर भी वॉट वी डू, वी जज पीपल ऑन द बेसिस ऑफ रिलीजन ऑल्सो। यस ओके गुड, प्रिजुडाइज इज बैड फॉर सोसाइटी, यस फॉर श्योर, स्टीरियोटाइप्स, प्रिजुडाइज्स और यू कैन सी द रोल्स जो बना दिए हमारे लिए सोसाइटी ने, हमें प्री जज कर दिया है कि लड़कियां ये काम कर सकती हैं, लड़के वो काम कर सकती हैं। फॉर एग्जांपल इफ आई गिव यू माय फैमिलीज एग्जांपल, माय फैमिली इज अ बिजनेस फैमिली, बिफोर मैरिज माय मदर फैमिली इज अ बिजनेस क्लास फैमिली, नोबडी इज इंटरेस्टेड इन द स्टडीज, बट आई वॉज द वन हु वाज सो मच इंटरेस्टेड दैट आई केम आउट, मैं बाहर आई, मैंने पढ़ाई करी, बट पीपल विल लाइक क्या करेगी पढ़ाई करके, शादी करा दो, बट शादी करा दो आप हमारी, देर इज नो प्रॉब्लम, लेट अस स्टडी, लेट अस स्टैंड ऑन आर ओन, इतना तो हम बन जाएं कि हम कुछ अपने लिए कर सकें। सो ऑल दीज थिंग्स आर द पीपल डूइंग एंड दे आर जजिंग, हम सबको जज होते हैं, हम सब जज होते हैं और हम सब जज करते हैं, नो वन कैन डिनाई दैट वी कैन नॉट जज। ओके यू ऑल आर जजिंग एंड आप अभी मुझको भी जज करोगे, मैम ने ये कर रखा है, मैम ने वो कर रखा है, मैम का बोर्ड ऐसा है, मैम ऐसे बोलती है, मैम वैसे बोलती है, सो ऑल ऑफ अस गेट जज्ड एंड ऑल ऑफ अस जज, हम खुद ही खुद के जज हैं, हमारा इंडियाज गॉट टैलेंट खुद ही चल रहा है। ओके यस, कीप दिस थिंग इन योर माइंड एंड ट्राई टू रिमूव इट इफ यू कैन नॉट, आप क्या करें अगर आप क्रिटिसिज्म कर भी रहे हैं, सो बी पॉजिटिव, डोंट बी नेगेटिव, डोंट फॉलो नेगेटिव पीपल, डोंट फॉलो नेगेटिव पीपल्स मेंटालिटी, उनके थॉट्स को फॉलो मत करो, कीप योर ओन माइंड लाइक द वे आई एम, आई डोंट हैव सो मेनी फ्रेंड्स, मेरे पास हंड्रेड ऑफ फ्रेंड्स नहीं है, मेरे पास टू और थ्री फ्रेंड्स भी नहीं है, बट आई एम हैप्पी इन माई लाइफ बिकॉज आई एम नॉट गेटिंग जज्ड कि मैंने आपको कॉल नहीं किया, आपने मुझे कॉल नहीं किया, दिस थिंग दैट थिंग, देन यू कैन से ऑल द टाइप ऑफ गॉसिप, सो मेनी थिंग्स आर देयर, आपके हाथ में आपकी लाइफ है, द वे यू विल मेक इट, द वे यू विल गेट इट। ओके यस ओके, समटाइम्स पीपल आर सो प्रिजुडाइज दैट दे डू नॉट इवन वॉन्ट टू टॉक और मीट विद अ सर्टेन पर्सन, कभी कभी हम इतना प्रिजुडाइज करते हैं कि जो पीपल, जो बंदा, जो इंसान हमसे प्रिजुडाइज हो रहा है, जिसको हम प्री जज कर रहे हैं, हम ना उससे मिलना चाहते हैं ना हम उससे बोलना चाहते हैं। यस दिस डिवाइड्स द सोसाइटी, वी शुड अवॉइड टेकिंग डिसीजन विदाउट नोइंग एंड अंडरस्टैंडिंग द रियलिटीज। अब ये क्या कर रहे हैं बेटा, ये सोसाइटी को डिवाइड कर रहा है, एक तरफ वो लोग हैं जो रिच है, एक तरफ वो लोग हैं जो पुअर हैं, so what we are doing, this is a line between us and not a thin line, this is a thick line which will never ever vanish, gareeb hamesha gareeb hota ja raha hai, ameer hamesha ameer hota ja raha hai,
हमें क्या करना है, हमें ये कोशिश करनी है कि इस लाइन को हम मिटाएं. नॉट लाइक दैट कि आपने सब कुछ छोड़ छाड़ के अपना इसी काम में लग गए. नो, यू आर अ पार्ट ऑफ सोसाइटी, सो यू विल हैव टू बिहेव टू बी अ पार्ट ऑफ सोसाइटी एंड यू विल वर्क लाइक दैट ओनली. बट ये नहीं कि अपनी आईज क्लोज करके बिल्कुल आप सोसाइटी की चीज़ों को ही फॉलो करें. इफ यू हैव दैट थिंग इन योर सेल्फ कि आपको चेंज कर सकते हो, देन यू शुड डू दैट फॉर श्योर. आई विल बी विथ यू. ओके, यस. सो दिस वॉज योर पिजू डाइस. आई होप यू गॉट इट टिल हियर. जस्ट गिव मी अ सेक, जस्ट गिव मी अ सेकेंड स्टूडेंट्स. ओके, इफ वी टॉक अबाउट द स्टीरियोटाइप, नेक्स्ट इज कमिंग स्टीरियोटाइप. देखिए, माई डिस्कशंस आर वेरी मच लॉन्ग. इफ अ सिंगल पैराग्राफ इज देयर, आई डिस्कस ईच एंड एवरीथिंग, बिकॉज माई मोटिव इज नॉट टू यू कैन सी कम्प्लीट द सिलेबस और आपकी क्लास कम्प्लीट करवा दूँ ऑनलाइन इतने मिनट से इतने मिनट्स करवाओ के. नो, माई मोटिव इज दैट कि मैं भी कुछ सीखूँ और आपको भी कुछ अच्छा सिखा के जाऊँ, ताकि आप अपनी लाइफ में उस चीज़ को इम्प्लीमेंट कर पाए. ओके, माई वे ऑफ टेलिंग यू थिंग्स और टीचिंग यू इज वॉट आई वॉन्ट टू चेंज समथिंग इन यू. इज बिकॉज दिस आई चूज दिस प्रोफेशन ओनली बिकॉज आई वॉन्ट टू चेंज समथिंग इन माई स्टूडेंट्स लाइफ, सो दैट वो सोसाइटी का जो पार्ट बनेंगे बड़े होकर या अभी भी जो वो हैं, वो कुछ अच्छा कर सकें. ओके, लेट्स मूव टू द स्टीरियोटाइप. नाउ वी विल रीड अबाउट द स्टीरियोटाइप. स्टीरियोटाइप क्या होता है, अब हम ये पढ़ेंगे. Stereotype means an overall generalized and preconceived idea or impression of the characteristics of a person or thing. सबसे easy in a nutshell, if I give you an example, that is in your book also here. Yeah, the girl is wearing a white, a pink frock, and the boy is wearing blue. Girls cannot do this. Boys, girls का काम क्या होता है? घर बैठो और खाना बनाओ and help your mother and the work of boys is to go outside and to earn money. Okay, he is the bread earner of our family. Okay, ये जो preconceived notion है, ये जो preconceived roles है, जो हमें society सिखाती है कि आपको ऐसा करना है, नहीं आपको वैसा करना है, लड़कियाँ ये काम नहीं कर सकती, लड़कियाँ pilot नहीं बन सकती, लड़कियाँ बाहर नहीं जा सकती, लड़कियाँ late night नहीं आ सकती घर पे, and there are so many other things also. ठीक है, आप भी बहुत सारी चीज़ें feel करते हो and I also feel so many things are there which on which we are always said that girls cannot do this, girls cannot do that, but we all can do that. But these things are called stereotype. Preconceived notion है, traditional चीज़ें हैं जो सदियों से चलती आ रही हैं, हम क्या कर रहे हैं उनको follow कर रहे हैं और करना भी पड़ेगा क्योंकि हमें society में रहना है. Society में नहीं रहेंगे तो हमारा socialization कैसे होगा, हम लोगों का part कैसे बन पाएंगे, उनके साथ घुल मिल कैसे पाएंगे. So these are the stereotypes. इट इज़ लाइक फॉर्मिंग एन इमेज. आप एक इमेज बना देते हो इंसान की, पर्सन की आप एक इमेज बना देते हो कि इसको ये करना है तो ये यही करेगा. ओके, इसको अगर बोला है कि इसको पढ़ाना है तो ये पढ़ाएगी, ये क्यों बुक के बाहर का पढ़ा रही है, ये क्यों कोई एग्जाम्पल बता रही है. नो, वट आई एम टॉकिंग इज माई वे. नो वन कैन जज मी, नो वन कैन टेल मी दैट यू हैव टू डू दिस. बुक में जितनी लाइन है उतनी पढ़ानी, आपको खुद का कुछ नहीं बोला. नो, then there is no innovation in my way of telling you things. आप क्या सीख रहे हैं, आप सिर्फ वही सीख रहे, तो फिर तो आप बुक खुद ही पढ़ लेंगे. ओके, सो दीज थिंग्स, जो प्री कंसीव्ड नोशन है, जो बातें सोसाइटी ने बना रखी है, जो रोल सोसाइटी ने डिसाइड कर रखे हैं कि घर पे सिर्फ औरतें ही रहेंगी और अब आदमी जो है वो बाहर जाएगा, द मैन विल गो आउटसाइड एंड ही विल अर्न द मनी, दीज थिंग्स आर स्टीरियोटाइपिक. इमेज फॉर्म्ड है कि लड़की को ऐसा रहना है, लड़के को वैसा रहना है. ओके, आई होप यू गेटिंग इट टिल हियर. या It is like forming an image. Some trends and teachings which we have been following for many years get related to things as a fixed form. For example, over a period of time, it was considered that boys are expected to be brave, not to cry over little injuries. For example, हम कहते हैं ना कि मेरा लड़का हो के क्यों रोते हैं? Why you cry if you're a boy? Don't cry like a girl. All these things are stereotype. आप क्या करें, आप stereotype कर रहे हैं, आप जो society के roles हैं, जो norms बने हुए हैं, उनको follow कर रहे हैं. लड़के को कह रहे हैं लड़की की तरह मत रोइए. इट मीन्स लड़की जो है शी इज नॉट सो स्ट्रांग, शी इज नोन फॉर ओनली क्राइंग. आई कैन नॉट लाइक, वी ऑल कैन रिलेट टू दीज थिंग्स, बट चीज़ें हैं ऐसी और हम सब फॉलो कर रहे हैं. नो वन कैन डिनाई दैट वी आर नॉट फॉलोइंग दिस थिंग्स. ओके,
While the girls have always been considered as tender and emotional, boys को माना जाता है brave. They are very much brave. बहुत बहादुर है. बाहर जाएगा मेरा बेटा, पैसे कमाएगा मेरा बेटा, सेना में जाएगा. And girls are always expected to be at the home to learn cooking, to know cleaning. यार cooking cleaning करो no problem. But stand on your own. पढ़ाई करो इतनी कि अपने पैरों पर stand हो जाओ. This is 21st century and you have to be a part of this century. Don't be a part of the 90s. Okay? So don't be a part of these stereotypes. Don't prejudge anyone. First learn how you will have to judge people. मेरा तो सजेशन यही होगा आपको कि आप किसी को जज ही ना करो. ओके, इट विल बी बेटर इफ यू विल नॉट जज एनीवन. ओके, आई होप यू आर गेटिंग माय पॉइंट. या सम मोर एग्जांपल ऑफ स्टीरियोटाइपिंग इन आवर सोसाइटी आर इमेजिनिंग पीपल टू बी अ क्रिमिनल जस्ट बिकॉज दे आर गुड. सच अ ब्यूटीफुल एग्जांपल इज देयर. जैसे हमारे घर में कुछ भी चोरी हो जाता है, फॉर एग्जांपल समथिंग इज स्टोलन फ्रॉम आवर हाउस, व्हाट वी डू आर सबसे पहला जो हमारा जो शक है, जो आर फर्स्ट डाउट गोज ऑन द मेड हु इज वर्किंग इन आर हाउस, हु इज पुअर, हु इज इन नीड ऑफ दैट थिंग. ओके, व्हाट वी विल थिंक इफ समथिंग हैज बीन स्टोलन, शी वुड हैव टेकन दैट, और आर ड्राइवर ही वुड हैव टेकन दैट, और आर हाउसकीपर ही वुड हैव टेकन दैट, बिकॉज दे आर पुअर. हमारा क्या माइंड सेट ही ऐसा है कि जो गरीब है वो चोरी भी कर सकता है क्योंकि उसे उस चीज़ की ज़रूरत है. जो अमीर है वो कुछ नहीं करेगा, उसे ज़रूरत ही नहीं है, ही इज़ हैविंग एवरीथिंग. बट ऑल द टाइम ये सब चीज़ें सच नहीं होती हैं. गरीब लोग बहुत ईमानदार होते हैं, अपना पैसे कमा के खाते हैं, इसीलिए आपके घर पे वो काम करने आते हैं. ओके, बहुत मेहनत मजदूरी से वो काम करते हैं. आई एम नॉट सेइंग अबाउट एवरीवन, बहुत सारे लोग ऐसे भी होते हैं. देयर आर डिफरेंट काइंड ऑफ पीपल. हम पीपल को एक सेट में तोल नहीं सकते. वी कैन नॉट पुट देम इन अ सिंगल बास्केट. नो, इट इज़ नॉट पॉसिबल. बट हमेशा यही प्री कंसीव नोशन अपने माइंड में रखना दैट इफ समथिंग इज स्टोलन, द पुअर पर्सन हैज स्टोलन इट, इट इज रॉन्ग. ओके, इट इज रॉन्ग. या सो वॉट एग्जाम्पल आई गिव यू दैट इफ समथिंग इज स्टोलन इन अवर हाउस, हमारे घर से कुछ भी गुम होता है, हमारा पहला शक उस गरीब इंसान पर जाता है जो कि हमें सर्व कर रहा है, जो कि हमारी सर्विस कर रहा है. ऐसा हमेशा नहीं होता है, बट इफ समटाइम्स इट हैपन्स, हमारा पहला शक उसी की तरफ जाता है बिकॉज दिस इज आवर प्री कंसीव नोशन. दिस इज वॉट वी हैव लर्न फ्रॉम द सोसाइटी, दिस इज वॉट वी हैव लर्न फ्रॉम आवर बिगिनिंग ऑफ लाइफ दैट कि कोई भी चीज़ अगर चोरी होती है तो किसी गरीब ने ही चोरी की होगी. आई होप यू गॉट इट टिल हियर. यस. या मेनी टाइम्स वी ओनली फॉरगेट वेयर वी कैप्ट अ थिंग एंड देन लेटर इमेजिन दैट इट हैज बीन स्टोलन अवे बाय समवन हु डज नॉट हैव इट. क्या होता है ना, हम फिर कोई चीज़ कहीं पर रख के भूल जाते हैं, फिर हमें क्या कुछ टाइम बाद वो याद आती है, वी रिमेंबर इट आफ्टर सम टाइम एंड देन वी रियलाइज दैट वी आवर सेल्फ हैव कैप्ट दैट थिंग. वो चीज़ मैंने ही कहीं ना कहीं रखी थी और मैंने गलत ही किसी पर शक किया, गलत ही किसी पर हमने इल्ज़ाम डाल दिया दैट दे हैव स्टोलन द थिंग. आई होप यू गॉट इट इल हियर. Sometimes this may be true, but not always. Yeah, sometimes it can be true, but sometimes the people who belong to this community can do all these things also. Yeah. See, stereotypes and prejudice jointly affect our thinking process. Yes. Being a part of a different society, okay, and being a part of a poor society and being a part of rich society. What you will do? आपके जो notions हैं, आपके जो थिंकिंग है वो कैसी होगी? आपकी जो थिंकिंग है वो उस कम्युनिटी के हिसाब से ही होगी. योर थिंकिंग विल बी अकॉर्डिंग टू देयर स्टीरियोटाइप्स, देयर माइंडसेट. उन्हीं की चीज़ों को आप क्या करेंगे, आप फॉलो करेंगे. ओके, यू विल बी अ पार्ट ऑफ दैट सोसाइटी. तो आपकी मेंटालिटी विल बी ऑन दैट वे ओनली. योर मेंटालिटी विल बी जस्ट लाइक देम ओनली बिकॉज यू आर फॉलोइंग देम. तो क्या होता है, हमारी जो मेंटालिटी है उस पर ये प्रीजुडाइज और स्टीरियोटाइप का बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है. इट हैज़ लॉट्स एंड लॉट्स ऑफ इफेक्ट ऑन आर मेंटालिटी. ओके, ऑन आर माइंड सेट, द स्टीरियोटाइप एंड प्रीजुडाइज. ओके, मेनी टाइम्स वी हैव इन वी बिहेव इन अ मैनर ड्यू टू सच अफेक्ट विदाउट इवन थिंकिंग दैट वी आर हर्टिंग समवन फॉर नो फॉल्ट ऑफ देयर. हम क्या करते हैं बेटा, कई बार हम किसी को प्रीजुडाइज करते हैं, कई बार हम किसी को डिस्क्रिमिनेट करते हैं without knowing that what are the consequences. Like the way we are in the era of internet now, what is happening, the people are trolling others, the people are trolling celebrities. Galat comments karte hain, galat baatein likhte hain, par hum ye nahi sochte ki hamare is reaction se un pe kya action hoga,
उनको कितना हर्ट फील होगा. वी आर नॉट थिंकिंग अबाउट ऑल दीज थिंग्स. अगर हम सेम व्हाट वी आर डूइंग इन द सोसाइटी, इफ़ यू आर सेइंग समवन, इफ यू आर सेइंग समथिंग दैट टू समवन दैट यू आर लुकिंग फैट, ओके, देन हाउ इट विल हर्ट, हाउ डीपली इट विल हर्ट हमें नहीं पता. इफ यू से टू समवन दैट यू आर नॉट लुकिंग दैट गुड, योर कलर हैज बिकम सो डल, तो पीपल विल बी सो मेंटली स्ट्रेस्ड कि यार मेरे कलर को क्या हो गया, व्हाट हैज हैपेंड, योर ड्रेस इज नॉट लुकिंग गुड. हम क्या करते हैं, हम बहुत आसानी से ये चीज़ें बोल देते हैं, पर हम ये नहीं सोचते कि इन चीज़ों का उस इंसान के मेंटालिटी एंड हार्ट पर क्या इफेक्ट होगा. दिस इज इम्पॉर्टेंट फॉर अस टू नो. इफ यू डोंट नो ऑल दीज थिंग्स, देन आई हैव मेड यू नो ऑल दीज थिंग्स टुडे, एंड यू विल फॉलो ऑल दीज थिंग्स, ओके. आप इन सब चीज़ों को फॉलो करेंगे, प्रिजुडाइज एंड स्टीरियोटाइप को खुद से दूर रखेंगे, ओके. यस, द इमेज विच इज फॉर्म्ड इन आवर माइंड इज बायस्ड एंड इनकरेक्ट एंड मोस्टली विदाउट नोइंग द डिटेल्स. जो चीज़ें द इमेजेस विच वी आर हैविंग इन आवर माइंड दे आर इनकरेक्ट, दे आर नॉट करेक्ट एंड दे आर ऑलरेडी फॉर्म, दे आर अ पार्ट ऑफ प्री कंसीव्ड नोशन, सो वी शुड नॉट ऑलवेज फॉलो दैट, ओके. आई होप यू गॉट इट क्लियर. नाउ ऑन द पेज नंबर 162 देर आर सम इमेजेस, रीजंस एंड रियालिटी. कम ऑन पेज नंबर 162 ऑल ऑफ यू, प्लीज कम ऑन पेज नंबर 162, कीप अ पेंसिल इन योर हैंड सो दैट यू विल अंडरस्टैंड बेटर व्हाट वी आर टॉकिंग अबाउट, ओके. Image. People from South India are dark complexion and those from North India are fairer. क्या बोल रहे हैं कि जो South Indians हैं, those who belong to South, they are dark in color. And those who belong to North are fair. ये बोला जा रहा है, okay? This is the prejudice. Okay? Look at the board. Yeah, this is the prejudice. अगर हम इसी के बारे में बात करें तो हम क्या देख सकते हैं बेटा, ऐसा कहा जा रहा है कि साउथ इंडियंस आर ऑफ डार्क कलर एंड नॉर्थ इंडियंस आर ऑफ फेयर कलर. नाउ रीजन क्या है इस चीज का, ओके. हम रीजन के पीछे नहीं जाते, वी डोंट नो द रीजन, वी आर लाइक दिस कि इसका कॉम्प्लेक्शन डार्क है, इसका कॉम्प्लेक्शन फेयर है. द सदर्न पार्ट ऑफ इंडिया इज क्लोजर टू द इक्वेटर, यस, द सदर्न पार्ट ऑफ इंडिया इज क्लोजर टू द इक्वेटर, इक्वेटर के क्लोजर है. एंड दस इट गेट्स मोर सनलाइट एंड हीट, इसीलिए उसको ज्यादा सनलाइट और हीट मिलती है, ओके. देर इज अ केमिकल इन द स्किन विच मेक्स द स्किन डार्क, और एक केमिकल होता है हमारे बॉडी के अंदर जिसको मेलेनिन कहते हैं. इफ आई एम रॉन्ग देन प्लीज करेक्ट मी, मेलेनिन होता है शायद, और उससे क्या होता है हमारी जो स्किन का कलर है वो डार्क टर्न होने लगता है, ओके. यस, द स्किन विच मेक्स द स्किन डार्क बट इट प्रोटेक्ट्स देम फ्रॉम द हार्श सन. तो क्या करता है, उनकी स्किन का कलर डार्क जरूर बना देता है बट इट प्रोटेक्ट्स देम फ्रॉम द सनलाइट, ओके. कभी कभी हम ऐसे सुनते हैं ना कि धूप में बैठ के वो काला हो गया, सो दिस इज द इफेक्ट ऑफ दैट, यू कैन से दैट पिगमेंट जो कि हमारी एक केमिकल जो हमारी स्किन के अंदर होता है. सो दिस इज द रीजन वाई दे आर डार्क एंड दिस इज द रीजन वाई द नॉर्थ इंडियन पीपल्स आर फेयर, बिकॉज दे आर नॉट सो क्लोज टू द इक्वेटर एंड द सनलाइट इज नॉट सो डायरेक्ट, सो दे डोंट नीड एनी प्रोटेक्शन फ्रॉम द सन जस्ट लाइक देम, सो दैट्स व्हाई देयर कलर इज डार्क एंड फेयर. बट हम क्या करेंगे, हम इन सब चीज़ों में नहीं जाएंगे. We will not go beyond the reasons. We will not know the reasons. What we will do? We will do the prejudice. We will follow the stereotypes. Okay? Reality. अब आज क्या change हुआ? Let's see. Life is changing. Many people remains indoor and use cosmetics to save themselves from sun. This causes them to remain fairer. Now what people are doing? They are using cosmetic things today because they want to look good. They want to look fresh and they want to look fair. That's why they are using the कॉस्मेटिक्स. और क्या कर रहे हैं, खुद को आजकल इन सब चीज़ों से बचा रहे हैं फ्रॉम द सनलाइट. दिस इज वॉट इज हैपनिंग टुडे. नाउ यू गॉट द डिफरेंस व्हाई साउथ इंडियंस आर डार्क इन कलर एंड नॉर्थ इंडियंस आर फेयर इन कलर. ओके, पीपल फ्रॉम द विलेज आर पुअर, इलिटरेट एंड सुपरस्टिशियस. नाउ देयर इज अ सेकंड इमेज व्हिच यू कैन सी हियर. पीपल फ्रॉम विलेज, जो गाँव के लोग होते हैं वो क्या होते हैं, गरीब होते हैं और अनपढ़ होते हैं और वो सुपरस्टिशंस पे बिलीव करते हैं. ओके, दिस इज द प्रीजुडाइस, ये इमेज हमने फॉर्म करी है, स्टीरियोटाइप है. देयर वर लेस फैसिलिटीज ऑफ एजुकेशन एंड ग्रोथ, बिकॉज एजुकेशन एंड ग्रोथ की वहाँ फैसिलिटीज ही नहीं है, तो वो कैसे ग्रो करेंगे ये तो सोचिए आप लोग. बिजनेस एंड जॉब्स आर वेरी लेस, द अपॉर्चुनिटीज आर वेरी लेस, दैट व्हाई पीपल आर कमिंग फ्रॉम विलेजेस टू द सिटीज. लेस एजुकेशन एंड पॉवर्टी मेड देम बिलीव इन थिंग्स विच आर नॉट फैक्चुअल, और कम पढ़े लिखे होने के कारण वो उन चीज़ों में बिलीव करने लगे जो कि फैक्चुअल नहीं है. ओके, आई होप यू गॉट इट.
यस सो दिस इज व्हाई दे आर दिस इज व्हाई दिस इमेज इज फॉर्म्ड ये रीजन है दैट्स व्हाई दे आर कॉल्ड दे आर इलिटरेट एंड दे डोंट नो व्हाट इज गुड व्हाट इज बैड एंड दे आर पुअर Now, what is reality today? Villagers today are very aware of the education. They are aware of the educated in today's time. The TV and radio has brought lot of information to them. TV or radio jo hai, unke andar bahut saari information pahunchata hai. They have started farming as well as run small industries and are not so poor anymore. And they are doing some different things. They are managing some industries. They are doing farming. Okay? And they are not so poor. Aaj wo itne poor nahi hai. Superstitions is not limited to villages only. The educated and the rich also equally believe in superstitions. और ये जो superstitions है ये सिर्फ villages तक ही सीमित नहीं है जो rich people है who are staying in the cities also follow this thing. So today this was your chapter diversity and discrimination. We have discussed only some simple topics, but these are very much important for you. You will write about the diversity and you will write about the stereotype. Dono cheeze kya hoti hai and you will give some examples. So thank you students so much for attending my this class. I hope you really enjoyed. Thank